आप लोग। थैंक यू सो मच कि आप लोग मुझे कमेंट्स लिखने लगे हैं, तो मुझे पढ़ के बहुत खुशी होती है। और मैं सारे आपके सजेशंस जो है ना एक एक करके वो मैं आपको जो भी आपने कहा है वो इंशाल्लाह पूरा करने की कोशिश करूँगी। लॉन्ग केसेस के मुझे टॉपिक्स आप लोग ने बताए हैं तो मैंने नोट कर लिए हैं, वो एक एक करके उनको करते हैं। वैसे मैं 2 लॉन्ग केस आप लोग के लिए कर चुकी हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो आप प्लीज़ उसको ढूंढ के सुन लीजिए। एक तो मैंने COPD पे किया था और दूसरा मैंने हार्ट फेलियर कार्डियक फेलियर पे किया था। ठीक है, तो ज़रूर आप मुझे इसी तरह कमेंट्स करते रहें, सजेशन देते रहें। जूम की क्लास का मैं एक्चुअली बहुत बिज़ी हूँ तो अभी मैं कर नहीं सकती हूँ, लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे मुझे टाइम मिलेगा ना तो मैं वो भी करूँगी। लेकिन मैं आपसे पूछ रही हूँ कि जूम के लिए आप कौन सा टॉपिक सेलेक्ट करेंगे, तो वो मुझे बता दीजिए ताकि मैं फिर उसका एक लेक्चर बना लूँ। ठीक है, तो वो हम इंशाल्लाह जल्दी कर लेंगे। और इसी तरह आप मुझे कमेंट लिखते रहें और चैनल को बताइए दूसरे अपने कोलीग्स को ताकि वो सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, थैंक यू सो मच। तो आज जो है ना, मैंने लास्ट टाइम हम लोगों ने DVT का एक केस किया था ना, तो उसके मैंने जिस किताब में से लिया है उसके आगे कुछ MCQs भी उन्होंने दिए हुए थे। उस वक्त मैंने देखे नहीं थे तो वो वैसे भी बहुत लंबा हो गया था, तो मैंने वो आपके लिए 3 तो मैंने MCQs निकाले मैं 3-4, और फिर एक और केस लिया हुआ है। ठीक है, छोटा सा है वो, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो उसको हम जल्दी से कर लेते हैं। अच्छा, जो ये MCQs मैंने और केसेस जो लिए हैं ना वो हैं एक बुक है बहुत अच्छी सी मुझे मिली, मैं डाउनलोड की थी, केस फाइल्स इंटरनल मेडिसिन, यूजीन C. टॉय 6th एडिशन 2020 का है। ठीक है, इसमें से मैंने लिया है पहला MCQ है। अब देखें इसमें जो है ना, आप लास्ट टाइम जो हमने केस डिस्कस किया था DVT वाला, उसी के ऊपर आप देख लीजिए। A 35-year-old woman presents with calf tenderness and acute dyspnea. The arterial blood gas reveals a partial pressure of oxygen of 76 millimeter of mercury. Which of the following is the most common physical examination finding of pulmonary embolism? ठीक है, अब ये काफ टेंडरनेस भी बता दिया, एक्यूट डिस्निया हो रहा है तो जाहिर है पल्मोनरी एम्बोलिज्म ही हो रहा होगा उसको। ठीक है, मोस्ट लाइकली तो यही है। तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म में अब उन्होंने पूछा फिजिकल एग्जामिनेशन की मोस्ट कॉमन फाइंडिंग कौन सी होती है। ठीक है, वीजिंग, B. increased pulmonary component of second heart sound, C. tachypnea, D. calf swelling, E. pulmonary wells। तो वीजिंग तो बहुत मतलब रेयर है, हो सकती है, ये नहीं है कि नहीं हो, लेकिन कॉमन नहीं है। ठीक है, अगर वीजिंग मिल रही है तो हम पहले एक्यूट एस्थमा सोचेंगे। इंक्रीज पल्मोनरी कॉम्पोनेंट ऑफ सेकंड हार्ट साउंड भी इसमें मिलता है, लेकिन मोस्ट कॉमन नहीं है। काफ स्वेलिंग, जाहिर बात है कि हर एक में तो नहीं होती काफ स्वेलिंग, तो वो भी मोस्ट कॉमन नहीं है। पल्मोनरी ड्रेल्स मोस्ट कॉमन नहीं है। सबसे कॉमन टेकैप्निया। ठीक है, हमेशा याद रखें अगर पेशेंट टेकैप्निया के साथ आ रहा है और आपने PO2 भी देख ली, उसकी सैचुरेशन चेक कर ली, वो बहुत कम हुई थी, हाइपोक्सीमिया हुआ है और चेस्ट पेन भी नहीं हो रहा, सिर्फ टेकैप्निया है, तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म मोस्ट लाइकली होता है। ठीक है, सब कुछ हो सकता है इसको, लेकिन मतलब इसको मायोकार्डियल इंफार्क्शन हो सकता है, एक्यूट एस्थमा का अटैक हो सकता है, COPD हो सकता है, कार्डियक टैम्पोनार्ड, हर चीज़ हो सकती है, लेकिन मोस्ट लाइकली मोस्ट कॉमन सिम्टम जो है ना पल्मोनरी एम्बोलिज्म का वो टेकैप्निया है। ठीक है, करेक्ट ऑप्शन C टेकैप्निया। डिटेल फीडबैक उन्होंने दिया हुआ है कि टेकैप्निया इज द मोस्ट कॉमन फिजिकल साइन एसोसिएटेड विद पल्मोनरी एम्बोलिज्म। Calf and thigh pain and or swelling occurs less frequently than tachypnea. Other common clinical manifestations of pulmonary embolus in decreasing frequency include pleuritic chest pain, cough and orthopnea. अब हमने लास्ट टाइम किया था ना, तो मोस्ट जो पेरिफेरी में होते हैं एम्बोलाई सब एक्यूट होते हैं, उसमें प्लूरिटिक पेन होता है और कॉफ भी होती है थोड़ी, और उसमें हेमोप्टिसिस मिल सकता है। और जो मासिव एम्बोलिज्म होता है ना, उसमें जो है ज़्यादातर टेकैप्निया होता है और फेंटिंग हो रही होती है। Wheezing, a sound caused by narrowing of the airway as seen in asthma or chronic obstructive pulmonary disease, can occur in pulmonary embolism, but it is less common। ठीक है, हो सकती है उसमें भी।
दूसरा एमसीक्यू उन्होंने पूछा है, a 39-year-old man is noted to have DVT without any known risk factors. He notes that his brother also developed a pulmonary embolism at age 45 and his mother developed a clot in the leg when she was in her 30s. Which of the following is most likely inherited disorder in this patient? अब इन्होंने पूरी हिस्ट्री आपको बता दी डीवीटी की, यंग मैन है 39-year-old का, और उसको फैमिली हिस्ट्री बता रहे हैं। उसके भाई को भी हो गया था पल्मोनियम एम्बोलिज्म, उसकी मदर को जो है यंग एज में हो चुका है, डीवीटी हुई भी थी, तो जाहिर बात है कि इनहेरिटेड कोई डिसऑर्डर उनके चल रहा है। ठीक है, तो मोस्ट कॉमन इनहेरिटेड डिसऑर्डर उन्होंने पूछा है, तो सारे ही करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन मोस्ट कॉमन के हिसाब से फिर देख लें कौन सा कॉमन है। पहला उन्होंने ऑप्शन दिया प्रोटीन एस डिफिशिएंसी, बी है एंजीथ्रोपिन 3 डिफिशिएंसी, सी है फैक्टर 5 लेटेंट म्यूटेशन, डी है एंटीफॉस्फोलिपिड एंटीबॉडी सिंड्रोम, और ई है फैमिलियल मैलिग्नेंट सिंड्रोम। तो देखें सारों ही से जो है ना डीवीटी प्रोवोक हो रही होती है, लेकिन थ्रोम्बोफिलिया के फैक्टर्स हैं ये मोस्ट कॉमन, लेकिन याद रखें फैक्टर 5 लेटेंट म्यूटेशन होती है। तो करेक्ट ऑप्शन इसका सी हो गया, फैक्टर 5 लेटेंट म्यूटेशन। डिटेल फीडबैक यूँ दिया है कि फैक्टर 5 लेटेंट म्यूटेशन इज द मोस्ट कॉमन हेरिडिटरी thrombophilia. It is inherited in an autosomal dominant fashion and therefore will affect both men and women. The others, protein S deficiency, protein C deficiency, antithrombin 3 deficiency, antiphospholipid antibody syndrome, and familial malignant syndrome, all are causes of hereditary thrombophilia with increased risk of pulmonary embolism but are less common causes. तो हमेशा याद रखें सबसे कॉमन जो है ना फैक्टर 5 लेटेंट डेफिशिएंसी है। ठीक है, फैक्टर 5 लेटेंट म्यूटेशन है, नॉट डेफिशिएंसी। अब थर्ड एमसीक्यू है, अ 54-year-old woman is being evaluated in the emergency center with shortness of breath of 12 hours duration. ठीक है, टेकेपनिया इसको हो रहा है। She also has significant vaginal bleeding of 1 month duration. On examination, she is found to have significant pallor of a sclera skin. Speculum examination showed a large necrotic and exophytic mass of the cervix. The hemoglobin level is 7 gram per deciliter. Her left leg is swollen and markedly different from her right leg. Doppler investigation reveals a DVT of the left leg. Which of the following is the best treatment for her thrombus? अब देखें ये बहुत एक अच्छा सा थॉट प्रोवोकिंग एमसीक्यू है, मतलब इसमें सब आपको बता दिया उसने कि डीवीटी हुई भी है उसको, ठीक है, और टेकेपनिया हो रहा है, लेकिन उसके साथ मतलब हो सकता है आपको गायनी वाले कॉल दें और आपको ऐसा पेशेंट दिखाएं जिसका हीमोग्लोबिन 7 ग्राम है और सर्विक्स में एक्सोफिटिक मास है और एकदम से उसको वो होने लगा टेकेपनिया। ठीक है, तो आपको बुलाया इमरजेंसी कॉल पे, अब आप गए वहाँ आपने देखा डीवीटी लेफ्ट लेग में है, तो अब आपको तो उसको ट्रीट करना है ना, आपको समझ आ गया आपके भाई उसको जो है वो डीवीटी और पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो रहा है, तो अब क्या करेंगे? ऑप्शंस हैं इंट्रावेनस अनफ्रैक्शनेटेड हेपरिन, बी है फ्रैक्शनेटेड सबक्यूटेनियस हेपरिन, सी है सबक्यूटेनियस अनफ्रैक्शनेटेड हेपरिन, जी है ओरल वॉरफेरिन, और ई है वेनाकेवा फिल्टर। कौन सा? अब आपको दिखा, पहले ही से उन्होंने बता दिया है कि उसको 1 महीने से तो ब्लीडिंग हो रही है, हीमोग्लोबिन उसका इतना कम हुआ पड़ा हुआ है, ठीक है, सर्विक्स का उसको मोस्ट प्रॉब्ली कैंसर हुआ है, तो आप उसको कोई हेपरिन देंगे इस वक्त जबकि ब्लीडिंग हो रही है उसको? तो हेपरिन तो कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो गया, चाहे फ्रैक्शनेटेड हो या अनफ्रैक्शनेटेड सबक्यूटेनियस हो, ओरल वॉरफेरिन सब जो है वो हो गए कॉन्ट्राइंडिकेटेड। तो अब आप क्या करेंगे? करेक्ट ऑप्शन वही है ई, वीना कैवा फिल्टर। This patient likely has cervical cancer with significant vaginal bleeding and anemia. This is a relative contraindication of anticoagulation since intravenous unfractionated heparin, fractionated subcutaneous heparin, and subcutaneous unfractionated heparin and oral warfarin, all these agents would exacerbate the bleeding. Thus, a vena cava filter is the most appropriate choice in this patient. The filter ideally prevents thrombi from traveling to the lung. ठीक है, अगर अभी नहीं हुआ है pulmonary embolism तो you can prevent with inserting the vena cava filter. ठीक है,
अब केस नंबर 50 है। 50 मैंने कैसे लिया इसको? अब ये जरा सा मैंने अलग कर दिया तो 51 कर दूंगी मैं इस केस को, क्योंकि लास्ट हमने 50 किया था, तो 51 कर लेंगे इसको, ठीक है। केस 51, इसमें वो पूछ रहे हैं कि बता रहे हैं कि a 37-year-old man presents to the OPD with a complaint of cough. The cough began 3 months prior to this appointment and it has become progressively more annoying to the patient. The cough is non-productive and worse at night and after exercise. The patient has had a sedentary lifestyle but recently started an exercise program including jogging and says he's having a much harder time with exertion. He runs out of breath earlier than he did previously and coughs a lot. He has not had any fever, blood thinning, sputum or weight loss. He denies nasal congestion and headache. He does not smoke and has no significant medical history. His examination showed a blood pressure of 137 by 78 millimeter of mercury and lung findings of occasional expiratory wheezes of forced expiration. A chest radiograph is normal. तो अब इन्होंने पूछा है व्हाट इज द मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस एंड हाउ वुड यू कंफर्म द डायग्नोसिस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको जो है ना 37 ईयर ओल्ड है, मेन कंप्लेंट इसको कॉफ की, और कौन सी कॉफ है इसको, मतलब कॉफ का ड्यूरेशन चूंकि 3 मंथ से ज़्यादा है तो क्रॉनिक कॉफ हो गया, अगर 3 मंथ से कम होता है हम एक्यूट कहते हैं। इट हैज़ बिकम, और फिर अनोइंग होती जा रही है, ठीक है, नॉन प्रोटेक्टिव है, नाइट में ज़्यादा हो जाती है, एक्सरसाइज के बाद ज़्यादा होती है उसका सेडेंटरी लाइफस्टाइल, लेकिन अभी उसने कोई एक्सरसाइज प्रोग्राम जॉगिंग वगैरह शुरू किया, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा उसको सांस फूलने लगा है, ठीक है। और क्या है, कोई फीवर की हिस्ट्री नहीं है, कोई ब्लड टिंट, स्पूटम, वेट लॉस, नेजल कंजेशन, हेडेक कुछ नहीं है, स्मोकिंग भी नहीं करता है वो, कोई सिग्निफिकेंट मेडिकल हिस्ट्री नहीं है, ठीक है। ब्लड प्रेशर भी उसका नॉर्मल है और थोड़े से उसको एक्सपिरेटरी वीजेस हैं पोस्ट एक्सप्रेशन में, और चेस्ट रेडियोग्राफ नॉर्मल है। और क्या है, तो आंसर इसका है पहला जो उन्होंने पूछा, व्हाट इज द मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस, तो कॉफ वेरिएंट एस्थमा होता है ना, वो हो रहा है इसको, या आप समझ सकते हैं मतलब एस्थमा, ब्रोंकियल एस्थमा। अ 3-month नॉन प्रोडक्टिव कॉफ दैट वर्सन्स एट नाइट एंड विद एक्सरसाइज, ये फ्लू है। नो फीवर और द सिम्टम्स टू सजेस्ट इन्फेक्शन, मतलब ये कि और स्मोकर नहीं है, सीओपीडी नहीं हो सकता इसको जो है वो कोई इन्फेक्शन नहीं हुआ है, कोई इसको साइनोसाइटिस नहीं है, मतलब सारी इन्होंने चीज़ें ना एक्सक्लूड कर दी हैं, आपको जो एक्सप्लेन किया है, जो आपका सिनेरियो बताया। ओकेजनल एक्सपिरेटरी वीजेस हैं ऑन फोर्स्ड एक्सप्रेशन, तो ये एस्थमा की वजह से हो सकती है। वैसे बहुत सारे पेशेंट्स में ना कोई अगर वीज ना भी मिले और उनको ये चल रहा हो कॉफ और 3 महीने से ज़्यादा हो जाए, क्रॉनिक कॉफ हो जाए, और फिर जो है वो कुछ डायग्नोसिस नहीं बन रही हो और चेस्ट रेडियोग्राफ भी सही हो, तो फिर आप सस्पेक्ट तो ज़रूर कर लें। अगर वीजेस नहीं भी हैं तो सस्पेक्ट आप कर लें कि हो सकता है एस्थमा हो, तो आप फिर ना पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट जरूर करा लिया करें। अ नॉर्मल चेस्ट रेडियोग्राफ, नो हिस्ट्री ऑफ स्मोकिंग, मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस इज ब्रोंकियल एस्थमा। कंफर्म कैसे करेंगे, स्पायरोमीट्री करा के देखें आप, स्पायरोमीट्री या नीलम फंक्शन टेस्ट, उसमें आप लिख के देंगे कि इसका जो है ना वो कर लें ब्रोंकोडायलेटर रिवर्सिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। तो उसमें पहले जो है पेशेंट को मतलब एक नॉर्मल ब्रीदिंग वो उसमें करता है, देख लेते हैं कि कितनी है, ठीक है। फिर उसके बाद उसको ब्रोंकोडायलेटर का इनहेल करा देते हैं और फिर उसके बाद देखते हैं, ठीक है। तो इम्प्रूवमेंट हो जाएगा, 200 ml उसकी जो है क्या FEV1 उसका बढ़ जाए, तो फिर इसका मतलब है कि उसको एस्थमा है और वो रिवर्सिबल है। इरिवर्सिबल किसका वो होगा, COPD में इरिवर्सिबल हो जाता है, शुरू में होता है थोड़ा बहुत रिवर्सिबल, लेकिन मेन फर्क यही है कि उसमें रिवर्सिबिलिटी टेस्ट पॉजिटिव होता है एस्थमा में, और COPD में नहीं होता है, उसमें इरिवर्सिबल होता है। तो स्पायरोमीट्री कराएंगे आप, ब्रोंकोडायलेटर रिस्पॉन्सिवनेस टेस्ट करा के देख लीजिए, और एक और किताब में लिखा होता है ब्रोंकियल प्रोवोकेशन टेस्ट, तो वो अब हम नहीं करते हैं इसलिए वो इतना खतरनाक है, मतलब वैसे भी मतलब एलर्जी हो जाए, कुछ हो जाए एनाफाइलैक्सिस, तो वो नहीं हम करवाते हैं, ठीक है। इसी से आपको पता चल जाएगा, तो इससे आप कंफर्म कर लीजिए
Considerations में दिया हुआ है, this is a 37-year-old man who presents with a chronic cough of more than 8 weeks duration, with a history of exercise intolerance, worsening cough at night, and associate occasional wheezes on examination. Asthma is the most likely diagnosis in this patient. A chest radiograph is important to evaluate for other processes, just tumor हो सकता था, infection or other etiologies of the lung injury. A focused history should look for exposure to environmental irritants, medications such as angiotensin converting enzyme inhibitors, or other etiologies such as postnasal drip or gastroesophageal reflux disease. अब देखिए, मैंने मेरा ख्याल है COPD में सारा कॉफ का आपको बताया था, पूरा बहुत तफसील से उसको सुन लीजिए। उसमें यही है कि आप 6-7 सवाल आपको कॉफ के तो पूछने होते हैं। एक तो ड्यूरेशन आपने पूछ ली, फिर आपने पूछा कि उसको जब शुरू हुई थी कॉफ इनिशियली तो उसको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन फीवर के साथ कुछ हुआ था, ताकि पोस्ट इन्फेक्शियस कॉफ फिर ज़्यादातर लाइकली होती है कि उसको होगी। ठीक है, अगर वो भी नहीं है तो फिर आप पूछेंगे कि उसको GERD के सिम्टम्स आप पूछ रहे हैं। रात में जो है अगर सोते हैं ना तो पता नहीं चलता है, एसिड की रिफ्लक्स होती है, उसकी वजह से थ्रोट में इरिटेशन मुस्तकिल रहती है। पोस्ट नेजल ड्रिप अगर किसी को हो उसकी वजह से भी होता है, GERD की वजह से भी होता है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह जो है ACE इनहिबिटर, हमेशा ड्रग हिस्ट्री लें। बहुत सारे पेशेंट ऐसे होते हैं जो हाइपरटेंसिव होते हैं, ACE इनहिबिटर ले रहे होते हैं, उसकी वजह से कॉफ हो रही होती है, तो आप ACE इनहिबिटर बंद करवाते हैं। ठीक है, तो एक ही हो गया, पोस्ट इन्फेक्शियस कॉफ हो गई, साइनोसाइटिस, पोस्ट नेजल ड्रिप वो एक्सक्लूड करें। फिर उसके बाद GERD वाली कॉफ जो है, आप फिर होता है ना कि कॉफ ठीक नहीं हो रही है और कोई डायग्नोसिस नहीं बन रही, तो आप 1 महीने का उसको आप ट्रायल दे सकते हैं ओमिपेराजोल का। ठीक है, 30 मिनट्स बिफोर ब्रेकफास्ट। उससे जो है रात में अगर उसको एसिडिटी होती है और एसिड रिफ्लक्स होता है, पता नहीं चलता सोते हुए, ठीक है, तो उसकी वजह से भी मुस्तकिल कॉफ होती रहती है। ACE इनहिबिटर बंद करवाते हैं। बंद करवाने के भी 6 महीने तक किताब में लिखा हुआ है, या 3-4-5 महीने तक कॉफ फिर भी होती रहती है, तो उसको बंद कराना, बाद लोग फौरन बंद हो जाती हैं। ठीक है, बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें आप हर कॉफ के पेशेंट से आपने अच्छी तरीके से हिस्ट्री लेनी है। ठीक है, अच्छा ये जो है अब ना इसका एक ये है MCQ, इसका देख लेते हैं इससे रिलेटेड कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन इसको ये कहते हैं। तो एक नेक्स्ट है, a 21-year-old man with known asthma has been placed on a regime consistent of inhaled corticosteroids and intermittent short-acting beta-2 agonist. He is being seen in the office with a new complaint of nocturnal awakening secondary to cough and occasional wheezing. These episodes occur 3 to 4 times per week. 6 months ago, his pulmonary function testing revealed an FEV1 of 80% of predicted and FEV1 FVC ratio of 70% of predicted. Which of the following is the best next step? तो पहला इन्होंने दिया हुआ है ओरल स्टीरॉइड, सेकंड B ऑप्शन है ल्यूकोट्राइन इनहिबिटर्स, C ऑप्शन है लॉन्ग एक्टिंग बीटा-2 एगोनिस्ट, D है थियोफाइलिन और E है एंटी रिफ्लक्स थेरेपी। तो क्या करेंगे, पहले से ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड इनहेल ले रहा है और इंटरमिटेंट शॉर्ट एक्टिंग बीटा-2 ले रहा है। ठीक है, तो क्या करेंगे, तो आप जो है, अब जाहिर बात है कि इंटरमिटेंट के साथ आप कर रहे थे ना, लेकिन इसको 3 से 4 दफ़ा इसको लेना पड़ रहा है, जो बीटा-2 शॉर्ट एगोनिस्ट बीटा-2 एगोनिस्ट है। तो इसका मतलब है इसका एस्थमा तो बिल्कुल सही कंट्रोल नहीं है। अगर हफ्ते में 2 दफ़ा से ज़्यादा लेना पड़ रहा हो ना, तो फिर आप इसको स्टेप अप कर देते हैं। तो पेशेंट से ये पूछना होता है, इतने ख़राब मैनेज हुए हुए पेशेंट मैं देखती हूँ, कोई भी मतलब किसी से पूछो पेशेंट से, पता चलता है रोज़ाना 4-4 दफ़ा बीटा-2 एगोनिस्ट ले रहे हो, फिर कहते हैं हम नहीं लेंगे, इस तरीके से हाथ कांपने लगते हैं, दिल की धड़कन तेज हो जाती है। अरे भाई, तो इतना ज़्यादा आप ले रहे हैं, तो उसकी वजह से तो फिर यही होगा, आए तो डॉक्टर को बताएं तो क्या, और डॉक्टर पूछते ही नहीं है भाई, पता ही नहीं है डॉक्टरों को किस तरह से कंट्रोल करना है। आप बताएं, 2 दफ़ा से ज़्यादा अगर हफ्ते में उसको लेना पड़ रहा है,
शॉर्ट एक्टिंग इनहेलर, तो इसका मतलब है आप स्टेप अप कीजिए ना, तो इसमें क्या करेंगे आप, सी ऑप्शन, long acting beta 2 agonists are indicated in this situation. The asthma would be classified as moderate persistent because of the exacerbations more than once a week and nocturnal symptoms more than once a week. ठीक है, the recommended treatment is addition of long acting beta 2 agonist such as salmeterol to the inhaled corticosteroid. उसमें जो है आप salmeterol मिला देना फिर. Long acting beta 2 agonist therapy is particularly helpful with nocturnal symptoms. The logical augmentation therapy following guidelines makes the other options answer A oral steroid, answer B leukotriene inhibitors, answer D theophylline तो बिल्कुल भी नहीं, less useful. ठीक है, this patient does not show signs of GERD, so answer E anti-reflux therapy is not the best choice. अब एक पेशेंट को मतलब वो तो GERD की थेरेपी आप उस वक्त करेंगे जब उसको कॉफ हो जा रही है, एस्थमा उसका डायग्नोज नहीं है, तो आप चलें एक ट्रायल देके देख लेंगे उस टाइम उसकी कॉफ को कंट्रोल करके. अब उसको एस्थमा है, अनकंट्रोल्ड हो रहा है, आपने देख लिया तो एंटी रिफ्लक्स थेरेपी तो हल्की उसको बोलिए. ठीक है, दूसरा है 22-year-old woman presents with fatigue, arthralgia and nagging dry cough for the past 6 weeks, but no shortness of breath. On physical examination, her lungs are clear to auscultation and she has bilateral pretibial tender erythematous raised nodules. Which of the following is your best next step? क्या करेंगे इसका? फटीग हो रहा है, आर्थ्रेल्जिया हो रहा है, 22-year-old वुमन है, ड्राई कॉफ हो जा रही है पास्ट 6 वीक से. ठीक है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कोई नहीं है, लंग्स क्लियर हैं और टेंडर एराइथेमेटस नोड्यूल्स हैं उसके लेग्स में. तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? चेस्ट रेडियोग्राफ, हाई रेजोल्यूशन सीटी, सी एम्पेरिक ट्रीटमेंट फॉर पोस्ट नेजल ड्रिप, एंटी न्यूक्लियर एंटीबॉडी टेस्ट, इनिशिएशन ऑफ एंटी ट्यूबरक्लोसिस थेरेपी. चेस्ट रेडियोग्राफ की करा के देखेंगे ना. ए, ठीक है, अ पेशेंट हैज क्लिनिकल फीचर्स सजेस्टिव ऑफ, आप समझ गए, सार्कोइडोसिस की पूरी पिक्चर पेश कर रहे हैं. गिवन द न्यू कॉफ, आर्थ्रेल्जिया एंड डिस्क्रिप्शन ऑफ एराइथेमा नोडोसा. द इनिशियल मोस्ट कॉस्ट इफेक्टिव स्टडीज चेस्ट रेडियोग्राफ देखेंगे ना आप. उसमें अगर बायलैटरल एडिनोपैथी हाइलर आपको नजर आ रही है, हाइलर लिम्फेडिनोपैथी विद or without interstitial infiltrates would solidify diagnosis of sarcoidosis. A high resolution CT, answer B जो है, may be ordered if the patient has an interstitial lung disease but is not the first study of choice. जाहिर बात है कि पहले आप चेस्ट एक्सरे कराएंगे ना, फिर जब आपको हो जाएगा कि नहीं इसमें कुछ आ रहा है तभी तो कराएंगे. आप पहले पेशेंट का चेस्ट एक्सरे कराया नहीं, बस सीधा सीधा CT करा लिया. Treating post nasal drip does not investigate the patient's other symptoms. And anti-nuclear antibody testing would not necessarily identify the cause of the cough or provide a diagnosis. Anti-tuberculosis therapy, answer E जो है, is indicated in a patient with suspected tuberculosis. The clinical presentation of the tuberculosis include fever, night sweats, productive of bloody cough, weight loss and exposure to a patient with tuberculosis. ठीक है, तो ये सब आपका नहीं होगा, इसमें गलत.